नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीटू। मैं एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल बेस्ट हेल्थ टिप्स में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको घुटनों में दर्द रहता है या फिर आपके जोड़ों में दर्द रहता है तो आप अपनी इस बीमारी को कैसे दूर कर सकते हो, बिल्कुल आयुर्वेदिक तरीके के द्वारा। यहाँ पर दोस्तों जो मैं आपको नुस्खा बताऊंगा उसका 100% रिजल्ट है, 1% भी उसका साइड इफेक्ट नहीं है, बिल्कुल प्योर आयुर्वेदिक वो नुस्खा है। एक भी पैसा आपको कहीं पर भी नहीं देना है, फ्री का नुस्खा है। आप अपने रसोई घर के सामान से दवाई तैयार करके अपनी घुटनों के दर्द या फिर जोड़ों के दर्द की बीमारी को हमेशा के लिए दूर कर सकते हो, बिल्कुल मात्र कुछ ही दिनों में, यानी कि सप्ताह 10 दिन के अंदर अंदर आपको अच्छा रिजल्ट इस नुस्खे का देखने को मिलेगा। क्योंकि बहुत सारे लोगों को इस नुस्खे का दोस्तों फायदा हो चुका है, इसलिए दोस्तों मैं ये वीडियो आपके सामने लेकर आया हूँ। अब दोस्तों कैसे वो नुस्खा तैयार करना है, कैसे आपने ये दवाई लेनी है, तो इस वीडियो में बिल्कुल विस्तार से बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। और मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो लाल रंग सब्सक्राइब बटन, उस पूरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में दबा लीजिए घंटी के निशान को, ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। दोस्तों हम बात कर रहे थे घुटनों के दर्द के बारे में या फिर जोड़ों के दर्द के बारे में। बहुत सारे लोग दोस्तों ऐसे होते हैं जो बोलते हैं कि जब हम उठते बैठते हैं तो हमारे घुटनों से आवाज आती है, क्या हमारा ग्रीस वगैरह खत्म हो गया। दोस्तों ये बकवास की बातें होती है, ग्रीस वगैरह कुछ भी नहीं होता है। हड्डियों में फ्लूइड होता है या फिर कैल्शियम की कमी के कारण आवाज आ सकती है, या फिर किसी का यूरिक एसिड बढ़ जाता है, किसी को बाय हो जाता है, इस वजह से दोस्तों घुटनों से आवाज आ सकती है या फिर जोड़ों में दर्द हो सकता है। अभी किसी का यूरिक एसिड बढ़ गया या फिर किसी का कोई बाय वगैरह हो गया, गठिया बाय वगैरह का, तो जोड़ों में दर्द होना लाजमी बात है। लेकिन आप दोस्तों एक बिल्कुल प्योर आयुर्वेदिक नुस्खे से इस बीमारी का इलाज कर सकते हो। नुस्खा क्या है दोस्तों, बड़े ध्यान से आप सुनिएगा। आपको करना क्या होगा दोस्तों, सुबह उठने के बाद जब आप कुछ भी नहीं खाया होता है, आपने बिल्कुल खाली पेट आपने मेथी जो होती है दोस्तों, मेथी का दाना होता है, जैसा कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है, मेथी दाना इसको बोलते हैं। नियरेस्ट पंसारी की दुकान पर आपको मिल जाएगा। ये मेथी दाना ले आइए, इसका पाउडर बना लीजिए दोस्तों। 100 ग्राम 200 ग्राम मेथी दाना ले आइए, इसका पाउडर बना लीजिए और सुबह सुबह गुनगुने पानी के साथ खाली पेट आधी चम्मच या फिर 1 चम्मच, आपकी एज के हिसाब से, अगर आपकी एज 20 साल से ऊपर है तो 1 चम्मच, 20 साल से नीचे है तो आधी चम्मच, अगर आपकी 20 साल से ऊपर है तो 1 चम्मच आप ले लीजिए। और जैसे फाकी का खाते हैं ऐसे आप अपने मुंह में ले जाइए डायरेक्ट, और ऊपर से 1 गिलास गुनगुना पानी पी लीजिए। यानी कि 1 चम्मच आपने सुबह खाली पेट मेथी दाने का चूर्ण लेना है गुनगुने पानी के साथ। चाहे आपकी दोस्तों उम्र कितनी भी हो, कोई भी इस नुस्खे का साइड इफेक्ट नहीं है। थोड़ी सी गर्म होती है, लेकिन अब सर्दियां शुरू हो गई हैं तो ये बिल्कुल अच्छा असर करेगा। और आहिस्ता आहिस्ता से दोस्तों आपके घुटनों का दर्द या फिर जोड़ों का दर्द परमानेंटली ठीक होता हुआ चला जाएगा। अब दोस्तों एक इसका अल्टरनेट और भी है, एक नुस्खा और भी है। सुबह उठने के बाद खाली पेट आप जो अखरोट की गिरी होती है, 2 या 3 गिरी आप अखरोट की खा लीजिए दोस्तों। इससे आपकी हड्डियों में चिकनाई आएगी, आपके जोड़ों में चिकनाई आएगी। इससे दोस्तों मस्तिष्क भी आपका तेज होगा, यानी कि आपका दिमाग भी तेज होगा। और भी दोस्तों अखरोट के बहुत ज्यादा फायदे होते हैं। साथ साथ दोस्तों इन दोनों नुस्खों को अगर आप एक साथ इस्तेमाल करते हो तो कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, 100% आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। आपके घुटनों का दर्द या फिर जोड़ों का दर्द हमेशा के लिए दोस्तों खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और मेरी दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि मैंने एक वेबसाइट बनाई है www.rambanidas.com। इस वेबसाइट पर अगर आप जाते हो तो आपको इन सभी बीमारियों का इलाज हिंदी में लिखा हुआ मिलेगा, जो कि आपको अच्छे से समझ में आएगा। इस वेबसाइट का लिंक दोस्तों मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से भी आप जा सकते हो, या फिर गूगल पर डालकर भी जा सकते हो आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर। और वो दोस्तों आपको एक खुशखबरी देनी है कि आपके इस चैनल के बेस्ट हेल्थ टिप्स चैनल के 10 लाख सदस्य पूरे हो गए हैं, 10 लाख से ऊपर चले गए, यानी कि 1 मिलियन सब्सक्राइबर से ऊपर चले गए हैं। और 2 साल भी दोस्तों हमको चैनल बनाए हुए नहीं हुए, तो आप सभी का दिल से धन्यवाद। आपके बिना दोस्तों ये संभव नहीं था। इसके रिगार्डिंग मैं एक वीडियो बना रहा हूँ, बहुत जल्दी आपके सामने होगी। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।